ये बेचारा डॉगी यहाँ से खाने के लिए जंप करता है, लेकिन नीचे गिर जाता है और ये धारदार मोटी छड़ शरीर के आर पार हो जाती है। अब सोचिए इसे कितना दर्द हो रहा होगा, लेकिन बेचारा कुछ कर भी तो नहीं सकता क्योंकि ये छड़ इसके हड्डी को भी छेद चुका है। लेकिन जब इन भले लोगों को इसके बारे में पता चलता है तो ये लोग रॉड को काट कर इसे निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसमें बहुत टाइम लगता है। इसलिए ये लोग मशीन को लाकर सभी रॉड को काटते हैं, लेकिन निकालने में इस डिजाइन के कारण इसे काफी दर्द होगा, इसलिए ये नीचे से भी रॉड को काटते हैं। डॉगी उस जगह को चाटने की कोशिश करता है। फिर इस डॉगी को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहाँ ये लोग काफी दिनों तक इसका इलाज पानी मलहम पट्टी करते हैं। अब देखो ये ठीक होने लगा है और खाना भी अच्छे से खाने लगा है, और देखो पूरा ठीक हट्टा तगड़ा हो गया। क्या बात है।